कर दिया आज स्टार्ट। हाँ, आज मैं आपको जल नेति के बारे में बता रहा हूँ। इसको आप देखिए और इसमें कई फ़ायदे हैं। जल नेति के जैसे माइग्रेन पेन है, नज़ला है, ज़ुकाम है और बार बार सर्दी हो जाती है, तो ये करने से आपको पूरा जो ये नाक की नली है पूरे साफ रहेगा। और इसके कई सारे फ़ायदे हैं, अनगिनत फ़ायदे। मैं उसमें से कुछ बता रहा हूँ। इसको आप करिए, बहुत ही सरल है और इसको चाहें तो सप्ताह में 1 दिन कर सकते हैं, या 15 दिन में, या महीना में भी एक बार कर लें। सप्ताह में 1 दिन करें तो बहुत ही उत्तम है। तो मैं इसको भी स्टार्ट कर रहा हूँ। जो नाक फ्री है पहले उधर से करना है। तो जैसे मान लीजिए हमारा ये वाला भी लेफ्ट वाला नाक फ्री है, उससे मैं शुरू कर रहा हूँ। इसमें थोड़ा सा पानी को गुनगुना रखना है और इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाना है। तो मैं अभी करके बताता हूँ। अब दूसरे नाक से आपको मैं करके बता रहा हूँ। इसको हर कोई कर सकता है। और अपना जैसे मैं देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं स्टेट बैंक में ब्रांच मैनेजर CSE हरदा में पोस्टेड हूँ और इसको मैं सप्ताह में 1 दिन करता हूँ। और एक बार प्रैक्टिस हो गया तो आप कर सकते हैं। इसमें हल्का सा मुंह को खुला रखना है। मैं दूसरे नाक से करके बता रहा हूँ आपको। इसके बाद इसको पूरे नाक से पानी को निकाल लेना है। और थोड़ी देर ऐसे झुक जाए। दोस्तों, ये क्रिया हो गई। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक भी करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।